20 जुलाई को दिल्ली में स्टूडेंट पार्लियामेंट की तरफ मार्च कर रहे थे, लेकिन पुलिस एक्शन के बाद कुछ प्रोटेस्टर्स के बॉडीज से मेटेलिक पैलेट्स मिलने की रिपोर्ट सामने आई है। अगर पैलेट गन इस्तेमाल नहीं हुआ है तो इंजर्ड प्रोटेस्टर्स के बॉडीज में से मेटेलिक पैलेट आया कहां से? हेलो दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर मुर्शिद है और आज इस वीडियो में हम शेख इरशाद मंसूरी और साहिब लुचाब की कहानी, उनकी मेडिकल रिकॉर्ड्स, दिल्ली पुलिस के डिनायल और सीआरपीएफ के इंटरनल इंक्वायरी के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, कॉकरोच जनता पार्टी के चलो संसद मार्च को जंतर मंतर के पास पुलिस ने रोक दिया। इसके बाद कॉन्फ्रंटेशन शुरू हो गया और एलिजिडली कुछ प्रोटेस्टर्स की तरफ से स्टोन पेल्टिंग हुई और सिक्योरिटी फोर्सेस ने टीयर गैस का इस्तेमाल किया। रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस एक्शन में लगभग 80 से ज़्यादा प्रोटेस्टर्स इंजर्ड हुए। इनमें से एक नाम था 25 साल का शेख इरशाद मंसूरी का। इरशाद जबलपुर के रहने वाले थे। वो MBA ग्रेजुएट थे और गुरुग्राम के एक प्राइवेट कंपनी में अकाउंट्स मैनेजर के तौर पर जॉब कर रहे थे। प्रोटेस्ट से सिर्फ 5 या 6 दिन पहले इरशाद ने गुरुग्राम के एक अस्पताल में एक 10 साल के ब्लड कैंसर पेशेंट की हेल्प के लिए ब्लड डोनेट किया था। इरशाद का कहना है कि पालिका बाजार के पास एक RAF पर्सनल ने उनकी तरफ वेपन एम किया। इरशाद के मुताबिक उन्होंने उसको कहा, मैं टेररिस्ट नहीं हूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ, लेकिन इसके बाद भी उनकी तरफ फायर किया गया। मेटेलिक पैलेट्स उनकी आइज, चीक्स, नोज, चीन, नेक, शोल्डर और चेस्ट तक लगा। लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज में उनको भर्ती किया गया और वहाँ उनकी सर्जरी हुई। डॉक्टर्स ने मल्टीपल मेटेलिक पैलेट्स निकाले, लेकिन रिपोर्टेड एक पैलेट अभी भी उनकी नेक में एक इम्पोर्टेंट ब्लड वेसल्स के पास फंसा हुआ है। लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के डायरेक्टर डॉक्टर हिमानी अग्रवाल ने पैलेट गन का यूज़ कंफर्म नहीं किया और इनकार भी नहीं किया, लेकिन इस इशू पर उन्होंने कमेंट करने से इनकार कर दिया। 21 जुलाई को यूनियन मिनिस्टर JP नड्डा जब अस्पताल में इरशाद से मिलने जाते हैं, रिपोर्ट के मुताबिक नड्डा ने उनसे पूछा, आप प्रोटेस्ट में क्यों गए थे? इरशाद का जवाब था, दोस्तों, एक रेस्पॉन्सिबल सिटीजन होने के नाते मुझे लगा कि मुझे प्रोटेस्ट में जाना चाहिए। इरशाद एजुकेशन सिस्टम और कंट्री के यूथ के फ्यूचर के लिए अपनी वॉइस रेज करने गए थे। सर्जरी के बाद भी उन्होंने कहा, मुझे नहीं पता मेरे साथ क्या हुआ है या आगे क्या होगा, लेकिन मेरी आवाज़ वहीं रहेगी। मेरा देश मुझसे कहीं ज़्यादा कीमती है। दूसरा नाम है दोस्तों 19 साल का साहिल लुचाब का। साहिल एक ऑटो रिक्शे वाले ड्राइवर का बेटे थे। वो फैमिली के सबसे बड़ा बेटा है। उनकी माँ ने कहा है कि साहिल उनके घर का अकेला कमाने वाला बंदा था। साहिल BA की स्टडी कर रहे थे, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी भी कर रहे थे और छोटे मोटे काम करके अपनी फैमिली को फाइनेंशियली सपोर्ट करते थे। उनका ड्रीम था दिल्ली पुलिस ज्वाइन करना। साहिल के मुताबिक उन्होंने 2024 में दिल्ली पुलिस रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम भी दिया था, लेकिन वही पेपर लीक के बाद उनका सपना टूट गया। जिस पुलिस यूनिफॉर्म को पहनने का वो सपना देख रहा था, आज उसी पुलिस फोर्सेस पर उसने खुद को शॉर्ट करने का एलिगेशन भी लगाया। साहिल ने कहा, मैं दिल्ली पुलिस ज्वाइन करना चाहता था, लेकिन वहीं दिल्ली पुलिस मुझे गोली मार रही है। साहिल अब एम्स के ट्रॉमा सेंटर में एडमिटेड है। उनकी राइट आई से मल्टीपल मेटेलिक फ्रेगमेंट्स निकाले गए हैं। फैमिली के मुताबिक डॉक्टर्स ने उनको कहा है कि साहिल के राइट आई जो है उसका देखने का चांसेस बहुत कम है, सिर्फ 1% चांस है। अब क्वेश्चन सिर्फ उसके राइट आई की रोशनी की नहीं है दोस्तों, क्वेश्चन उसके पूरे फ्यूचर का है। अगर साहिल की दाएं आँख की रोशनी परमानेंटली चली जाती है तो वो पुलिस और ऐसी दूसरी जॉब्स के स्ट्रिक्ट मेडिकल स्टैंडर्ड्स को कैसे मीट करेगा? कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन का क्या होगा? और जो एल्डर सन छोटे मोटे काम करके फैमिली को सपोर्ट करता था, अब उस फैमिली को सपोर्ट कौन करेगा? उनकी मदर ज्योति लचाब, एक तरफ साहिल के आँख से ब्लड निकल रहा था और दूसरी तरफ एक माँ अपनी बच्चे की रोशनी को बचाने के लिए एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल भाग रही थी। और तो और 23 जुलाई को इंडिया टुडे डिजिटल की इन्वेस्टिगेशन में एक और प्रोटेस्टर्स का मेडिको लीगल डॉक्यूमेंट सामने आया है, जिसके रिपोर्ट में देखा गया है कि पैलेट गन का इंजरी है और प्रोटेस्टर्स के बॉडी पर कम से कम 20 ऊंट थे। आउटलुक इंडिया ने भी रिपोर्ट किया है कि प्रोटेस्ट कवर कर रहे उनके अपने जर्नलिस्ट उसको पैलेट लाइक प्रोजेक्टाइल से इंजरी हुआ है। इलेक्ट्रिक शॉक बटन को लेकर भी एक वीडियो सामने आया है दोस्तों। आउटलुक इंडिया के मुताबिक वीडियो में एलिजिडली एक वुमेन प्रोटेस्टर्स को इलेक्ट्रिक शॉक डिवाइस से हिट किया गया है,
लेकिन दिल्ली पुलिस ने पेलेट गन यूज़ करने के एलिगेशंस को कैटेगरिकली डिनाई किया है। दिल्ली पुलिस आगे कहते हैं कि उनके पास तो पेलेट गन्स है ही नहीं और सारे जितने भी क्लेम्स है वो फॉल्स है या मिसलीडिंग है। लेकिन उस दिन दिल्ली पुलिस के साथ सीआरपीएफ की रैपिड एक्शन फोर्सेस भी डिप्लॉयड थे। मेडिकल रिकॉर्ड्स, सर्जरीज, मेटेलिक फ्रेगमेंट्स और इंजर्ड प्रोटेस्टर्स के स्टेटमेंट्स सीरियस क्वेश्चंस रेज करते हैं, लेकिन अभी तक किसी भी पब्लिकली अवेलेबल फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन ने कंक्लूसिवली एस्टैब्लिश नहीं किया है कि पेलेट्स किस वेपन से और किस फोर्सेस के पर्सनल ने फायर किया है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि अगर पेलेट्स का यूज़ नहीं हुआ है तो प्रोटेस्टर्स के बॉडी में मेटेलिक पेलेट्स आया कहां से। रिपोर्ट्स के माने तो सीआरपीएफ ने ऑलरेडी इंटरनल इंक्वायरी ऑर्डर कर दिया है और अब इंक्वायरी रिपोर्ट का वेट करना ज़रूरी है, क्योंकि क्वेश्चन सिर्फ एक वेपन्स का नहीं है दोस्तों। क्वेश्चन इरशाद के बॉडी में फंसे हुए पेलेट का है, क्वेश्चन साहिल की रोशनी, करियर और फैमिली के फ्यूचर का है, और क्वेश्चन पीसफुल प्रोटेस्ट करने वाले हर इंडियन सिटीजन के कॉन्स्टिट्यूशनल राइट का भी है। इसका आंसर सिर्फ एक ट्रांसपेरेंट, इंडिपेंडेंट और एविडेंस बेस्ड इन्वेस्टिगेशन से ही मिलेगा। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और फैक्ट बेस्ड वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए, और अगर आपको मेरा ये काम अच्छा लगा तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद दोस्तों।